अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो जायकेदार होने के साथ साथ आपको हैरान कर देगी। बहुत स्पेशल, मज़ेदार और यूनिक बनाना सूप आज हम बनाएंगे। इस सूप को बनाने का तरीका बहुत आसान है और बिल्कुल थोड़ी सी चीज़ें चाहिए इसको बनाने के लिए। तो इस टेस्टफुल सूप को बनाना शुरू करते हैं और इसके लिए 3 केले चाहिए। सबसे पहले केले लेकर इनका छिलका उतार लेते हैं और छिलका उतारने के बाद इनको मैश करते हैं। केले मैश करने के लिए इस तरह आप फोर्क के साथ भी केले मैश कर सकते हैं। अगर आपके पास फोर्क अवेलेबल नहीं तो फिर नाइफ के साथ कर लें, चम्मच के साथ मैश कर लें, हाथ से कर लें, जिस तरह से आपको इजी लगे। लेकिन इसका बेस्ट वे ये है कि अगर आपके पास फोर्क अवेलेबल है तो फिर फोर्क के साथ करें। केले को मैश करते हुए बिल्कुल इनका हलवा सा नहीं बनाएंगे, थोड़ा सा इनको दानेदार रखेंगे ताकि जब सूप में बनाने के चंक्स आएँ तो ये अच्छे लगेंगे। सब केले इस तरह से मैश कर लेने के बाद अब नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं और इसके लिए दूध ले लेते हैं। तो इस सूप को बनाने के लिए मैंने इसमें 1.5 कप दूध लिया है। चाहे तो डिब्बे वाला दूध ले लें आप, चाहे खुला दूध ले लें, जैसे आपको आसान लगे। 1.5 कप दूध के साथ इसमें आधा कप पानी डाल देते हैं और थोड़ा सा नमक डाल देते हैं। 2 चम्मच चीनी। चीनी इसमें 2 चम्मच ही यूज़ करेंगे क्योंकि केले भी मीठे हैं, तो ज़्यादा चीनी ऐड करने से सूप बहुत ज़्यादा मीठा हो जाएगा। 1/4 टीस्पून वैनिला एसेंस, ये ऑप्शनल है। अगर आपके पास अवेलेबल है तो डाल दें, वरना कोई मसला नहीं, इसके बगैर भी सूप बहुत अच्छा बनेगा। अब इन सबको अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं और मिक्स करने के बाद जैसे ही दूध बॉईल होने लगे, जो हमने केले मैश किए हैं वो इसमें ऐड कर देंगे और केले ऐड करने के बाद फ़ौरन इसको चम्मच से हिलाएंगे। सम टाइम ऐसा होता है कि जब हम दूध में केले डालते हैं तो दूध फट जाता है। तो इसके लिए एक स्पेशल टिप ये है कि जब दूध बॉईल हो रहा हो, केले डालने से पहले 1 चुटकी मीठा सोडा डाल दें। तो इस तरह से दूध कभी भी नहीं फटेगा और सूप बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। केले डालने के बाद 12 से 15 मिनट इसको पकाएंगे और इस दौरान मुसलसल चम्मच से हिलाते रहेंगे। 12 से 15 मिनट में ही सूप थिक हो जाएगा और ये क्रीमी फॉर्म में आ जाएगा। ये जो मैं सूप की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, ये 2 पर्सन सर्विंग है, यानी ये 2 कप सूप की रेसिपी है 2 लोगों के लिए। ये देखें, केले के जो चंक्स इसमें नज़र आ रहे हैं, ये सूप में भी बहुत अच्छे लगेंगे। 15 मिनट हो गए हैं यहाँ पर इसको पकते हुए, तो ये हमारा सूप बनकर तैयार हो गया है। अब इसे सर्व करने के लिए सूप कप में निकाल लेते हैं। इस सूप की ख़ास बात ये है कि इसे आप विंटर में भी बना सकते हैं और समर में भी। अगर आप विंटर में बना रहे हैं तो फिर गरमा-गरम सर्व करें, और अगर आप इसे समर में बना रहे हैं तो फिर ठंडा सर्व करें। अब लास्ट में दालचीनी पाउडर 2 चुटकी इसके ऊपर स्प्रिंकल कर देते हैं। इसका बहुत ज़बरदस्त टेस्ट आएगा सूप में। दालचीनी का टेस्ट बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, तो इसमें 2 चुटकी ही स्प्रिंकल करेंगे, इससे ज़्यादा नहीं। तो ये हमारा क्रीमी, स्मूथ और टेस्टफुल बनाना सूप रेडी है। इस यूनिक और डिलीशियस सूप को ट्राई करें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा, और चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।